हेलो दोस्तों, अभी हम जो जगह खड़े हैं उसका नाम ध्रुवा है। तो ध्रुवा में संडे को बाज़ार लगता है। तो यहाँ सब्जी साग का बाज़ार है और मीट सब भी मिलता है। तो चलिए आपको इस बाज़ार का पूरा नज़ारा दिखाते हैं। होगा किसी का जगह वो भी फल का जगह है।